टॉपिक इज, आज का टॉपिक है हमारा, वी विल टॉक अबाउट लैरिंग्स। ओके, आज का टॉपिक है हमारा लैरिंग्स। लास्ट क्लास वी फिनिश्ड विद फैरिंग्स एंड देन टुडे इज लैरिंग्स। देयर इज अ वीडियो ऑन पोस्टीरियर ट्रायंगल ऑफ द नेक। आई थिंक दिस इज अ वेरी टफ टॉपिक, यू कैन फाइंड इन द यूट्यूब चैनल। ओके, पोस्टीरियर ट्रायंगल ऑफ द नेक इन आवर यूट्यूब चैनल। यू कैन ऑल्सो फाइंड सम न्यूरो एनाटोमी वीडियोज आर देयर, यू कैन चेक देम आउट। Okay, so today we will talk about larynx. So I'll directly go to the first slide. Larynx, what is the larynx? Larynx is a component of respiratory tube working as a conduit of air, protects the airway and is involved in phonation. So larynx kya hota hai? It is a channel. Conduit ka matlab kya hai? It is a channel of air, channel of passage of air. Okay, then it protects the airway. Larynx protects the airway, it has sphincter action. Okay, protects the airway, that means it allows the passage or pass hona hai ki nahi hona hai, that is the work of larynx. It is involved in phonation. Phonation matlab pitch, sound production, sound production. Okay, these are the basic, these are the basic things which we need to know about larynx before we start with the topic. Okay, so where it is situated, humko janna padega. Agar larynx par rahe, we are studying anatomy, we should know the location where it is situated. So it is situated in front of the laryngopharynx, extend from the root of the tongue to the trachea and lies in front of C3, C4, 5 vertebra. Yahan pe pura nahi likha hai, C3 to C6. अगर आपको एग्जाम में आया मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कि आपको बताना है कि लैरिंग्स, व्हाट इज द एक्सटेंट ऑफ लैरिंग्स, इट इज C3 टू C6, यू हैव टू राइट C3 टू C6, बट इन केस ऑफ चिल्ड्रन इट इज हायर इन चिल्ड्रन एंड फीमेल्स. ओके, हायर लेवल इन फीमेल्स एंड स्टिल हायर इन चिल्ड्रन. ओके, तो चिल्ड्रन में हाई होता है और इन फीमेल्स में हाई होता है, इन चिल्ड्रंस दे आर हायर. ओके, रूट ऑफ टंग वेयर एक्सटेंड कहाँ पे होता है, रूट ऑफ टंग टू ट्रेकिया. ओके, एंड देन एडल्ट C3 टू C6 एंड हायर इन चिल्ड्रन. सी, यू कैन सी हियर C3 टू C6, दिस इज द हायोड बोन, दिस इज द थायरोहायोड मेम्ब्रेन, दिस इज द थायरॉयड कार्टिलेज, थायरॉयड कार्टिलेज एंड दिस इज हायोड बोन. सो दिस इज थायरोहायोड membrane. Okay, thyrohyoid membrane. Okay, and below it is cricoid cartilage in the C6 level. Okay, so it has 9 cartilages. Okay, 3 paired and 3 unpaired, this is to be remembered. Okay, 9 cartilages are there in larynx. Okay, 3 are paired. Okay, 3 are paired matlab 6 total, 3 twos are 6, and 3 are unpaired matlab 3 ones are 3, so total kitna hota hai 9. Okay, so we will know the name of the cartilages. So kitna cartilages hai, 9 cartilages, 3 paired and 3 unpaired. Okay, so unpaired cartilages are large and in the midline. तो अनपेयर्ड कार्टिलेज जो होता है, इट इज लार्ज. ओके, एंड इन द मिडलाइन. ओके, ये याद रखना है आपको, अनपेयर्ड कार्टिलेजेस आर लार्ज एंड इन द मिडलाइन. ओके, तो व्हाट आर द अनपेयर्ड कार्टिलेज, द थायरॉयड कार्टिलेज, द क्रिकोइड कार्टिलेज एंड द एपिग्लोटिस. ओके, दिस आर द अनपेयर्ड, मतलब एक एक ही होता है, दो नहीं होता है. Thyroid cartilage is one. This is the thyroid cartilage. You can see here. दिखाई दे रहा है. This is the, I'll show you with a pointer. This is the thyroid cartilage. ये thyroid cartilage है आपका, ठीक है. This is the, ऊपर जाओ. This is the epiglottis. Okay. This is the hyoid bone. This is the epiglottis. This is the thyroid cartilage. And this is the cricoid cartilage. So these are the unpaired cartilages, thyroid cartilage, epiglottis, or ye cricoid cartilage.
दिस इज द एंटीरियर व्यू, एंटीरियर की तरफ से देखेंगे तो ऐसा है, पोस्टीरियर व्यू यू कैन सी दिस एपिग्लोटिस, एपिग्लोटिस इज दिस बिग, ओके, एंड दिस इज स्पून शेप्ड, ओके, जो एपिग्लोटिस है आपका, व्हाट इज द शेप, इट इज स्पून शेप्ड एपिग्लोटिस, स्पून शेप्ड, सो दिस इज द एंटीरियर व्यू थायराइड कार्टिलेज, दिस इज द एपिग्लोटिस, and here we have got the cricoid cartilage, then here we have got epiglottis from the posterior view, okay, so this was about the unpaired cartilages. Now we will talk about paired cartilages. The paired cartilages are small and include arytenoid, cornicunate and cuneiform. To teen hai dekho, and paired cartilage, these are the arytenoid, yahan pe posterior side mein dekho ye arytenoid, ओके, ठीक है, दिस इज द एरिटिनोइड, देन वी हैव कॉर्निकुलेट, दिस इज कॉर्निकुलेट हियर, एंड उसके ऊपर क्यूनिफॉर्म होता है, ठीक है, एरिटिनोइड, कॉर्निकुलेट एंड क्यूनिफॉर्म, दे आर पेयर्ड कार्टिलेजेस, तो टू एरिटिनोइड, टू कॉर्निकुलेट, वी विल स्टडी इन डिटेल इन आवर नेक्स्ट स्लाइड दिस थिंग्स, एरिटिनोइड, कॉर्निकुलेट एंड क्यूनिफॉर्म, तो टू एरिटिनोइड, टू कॉर्निकुलेट एंड टू क्यूनिफॉर्म. Some authors include a pair of tri-striated cartilages under larynx. So sometimes, although we say 9 cartilages are there, some authors also say that there are 11 cartilages. Extra 2 cartilages or bhi hota hai. Okay, according to some authors, not all authors. So paired and unpaired cartilages of larynx. So unpaired kya hai? Ye hai. Theek hai? Thyroid, cricoid and epiglottis. You can remember by ETC, okay? जो हम लोग क्या बोलते हैं एक्सेट्रा, हाँ, तो ETC are unpaired, और you can remember UTech, something related to technology, those techno guys out there, जो technology अच्छा लगता है, you can remember UTech, okay? UTech you can remember, and this how you can remember, CAP, okay? CA, CAP you can remember it like that. तो एरिटिनोइड, कॉर्निकुलेट, क्यूनिफॉर्म, ओके, तो ये आपको भूलना नहीं है, यू हैव टू रिमेम्बर थायराइड, क्रिकॉइड एंड एपिग्लोटिस, ठीक है, और इसको भी भूलना नहीं है. एनीवे इफ यू स्टडी नाइसली यू वोंट फॉरगेट दैट एरिटिनोइड इज पेयर्ड, कॉर्निकुलेट इज पेयर्ड, क्यूनिफॉर्म इज पेयर्ड. आई डोंट नीड टू मेक ए न्यूमोनिक टू रिमेम्बर दिस, बट इन द बिगिनिंग या डेफिनेटली यू विल नीड, पहली बार पढ़ रहे हो तो you will need definitely mnemonics, arytenoid, corniculate or cuneiform, okay? So histological types of cartilage, so according to histology also we classify cartilages, so which are the hyaline cartilages, the thyroid cartilage, the cricoid cartilage and basal part of arytenoid cartilages. So ek basal part hota hai arytenoid ka, दो पार्ट होता है, उसमें से एक पार्ट है बेसल पार्ट, एक है प्रोसेस, एपेक्स या प्रोसेस था, आई डोंट रिमेम्बर एग्जैक्टली, बट द बेसल पार्ट ऑफ एरिटिनोइड कार्टिलेज इज इन हाइलिन कार्टिलेज, ओके, थायरॉइड, क्रिकॉइड एंड बेसल पार्ट ऑफ एरिटिनोइड कार्टिलेज इज इन हाइलिन कार्टिलेज. इलास्टिक कार्टिलेज में क्या आता है, एपिग्लोटिस, कॉर्निकुलेट, क्यूनिफॉर्म एंड प्रोसेस ऑफ एरिटिनोइड्स, ओके, बेसल पार्ट कहाँ पे आया, एच पे, हाइलिन, ठीक है, एंड प्रोसेस कहाँ पे आया, इलास्टिक कार्टिलेज पे, तो दिस स्लाइड इज आल्सो टू बी रिमेम्बर्ड, ओके, सो नाउ वी विल टॉक अबाउट थायराइड कार्टिलेज. थायराइड कार्टिलेज इज द लार्जेस्ट कार्टिलेज ऑफ लैरिंग्स एंड मेड अप ऑफ हाइलिन वेराइटी. थायराइड क्या है, लार्जेस्ट ऑफ द कार्टिलेजेस, and it is made up of hyaline variety, it is hyaline, okay, this is the just a minute, I'll take my laser, this is the thyroid cartilage, okay, this is the thyroid cartilage and it is the largest of the cartilages, okay, thyroid cartilage is the largest of the cartilages. It has two quadrilateral lamina which meet in front at an angle called thyroid angle, forming a laryngeal prominence known as the Adam's apple.
ये देखो यहाँ पे एक क्वाड्रिलेटरल है लेमिना, यहाँ पे एक क्वाड्रिलेटरल लेमिना है, तो व्हिच मीट इन द फ्रंट, यहाँ पे मिलते हैं आके, एंड हियर दे फॉर्म एन एंगल, दिस इज नोन एज लैरिंजियल प्रोमिनेंस एंड दिस इज ऑल्सो नोन एज द एडम्स एप्पल. ओके, सो दिस इज द क्वाड्रिलेटरल लेमिना, दिस इज द क्वाड्रिलेटरल लेमिना, दे कम इन फ्रंट एंड फॉर्म ए लैरिंजियल प्रोमिनेंस एंड व्हिच इज नोन एज एडम्स एप्पल. इट इज एक्यूट 90 डिग्री इन मेल्स एंड ऑब्ट्यूज 120 डिग्री इन फीमेल्स. ओके, तो जो ये एडम्स एप्पल है 90 डिग्री इन मेल्स, इट इज मोर प्रोमिनेंट एंड ऑब्ट्यूज 120 डिग्री इन फीमेल्स. ओके, सो नाउ अबाउट द क्रिकोइड कार्टिलेज. क्रिकोइड कार्टिलेज इज हाइलिन वेराइटी एंड फॉर्म्स ए कंप्लीट रिंग सिग्नेट. रिंग जैसा है, देखो क्रिकोइड कार्टिलेज इज रिंग शेपेड. ओके, दिस इज ए रिंग शेपेड, लाइज एट द लेवल ऑफ C6 वर्टिब्रा. तो कहाँ पे है क्रिकोइड कार्टिलेज, कहाँ पे होता है? C6 वर्टिब्रा. एंड आर्टिकुलेट्स विद द थायरॉइड कार्टिलेज. सो थायरॉइड कार्टिलेज से आर्टिकुलेट होता है. इट्स लोअर बॉर्डर मार्क्स द एंड ऑफ फेरिंग्स एंड लैरिंग्स. तो इसका लोअर बॉर्डर जो है मार्क्स द एंड ऑफ फेरिंग्स एंड लैरिंग्स. ओके, लेट अस जस्ट रिवाइज अगेन. क्रिकोट कार्टिलेज क्या है? इट इज हाइलिन वेराइटी एंड फॉर्म्स ए रिंग. रिंग शेपेड है, ये देखो रिंग शेपेड है, रिंग शेपेड है, हाइलिन वेराइटी एंड इट इज रिंग शेपेड. ओके, एंड इट लाइज एट द लेवल ऑफ C6 वर्टेब्रा. यू हैव टू रिमेम्बर दिस, C6 वर्टेब्रा. नेक्स्ट एपिग्लोटिस. देखो एपिग्लोटिस के बारे में हमने पहले बात किया था. दिस इज द एपिग्लोटिस. ओके, फ्रॉम द पोस्टीरियर व्यू. एपिग्लोटिस इज मेड अप ऑफ इलास्टिक कार्टिलेजेस. इलास्टिक कार्टिलेज, ईई, याद रखना. एपिग्लोटिस इज मेड अप ऑफ इलास्टिक कार्टिलेज. ओके, एंड इज स्पून शेपेड प्लेट दैट लाइज बिहाइंड द रूट ऑफ द टंग एंड फॉर्म्स द सुपीरियर पार्ट ऑफ द एंटीरियर वॉल ऑफ द लेरिंग्स. ओके, तो सुपीरियर पार्ट, दिस इज द लेरिंग्स का सुपीरियर पार्ट यही से होता है. दिस इज द सुपीरियर पार्ट, राइट? लेरिंग्स का सबसे ऊपर में तो क्या है? एपिग्लोटिस ही है, ठीक है? एंड इट इज स्पून शेपेड. ओके, लोअर एंड अटैचेस टू द बैक ऑफ द कार्टिलेज. ये लोअर एंड जो है कार्टिलेज, यहाँ पे कार्टिलेजों से जुड़ जाता है. ओके, तो नाउ एरिटिनोइड कार्टिलेज. हमने बताया था कि पहले एरिटिनोइड कार्टिलेज, उसको हम डिटेल में पढ़ेंगे. तो ये देखो ये क्रिकोइड कार्टिलेज है एंड दिस इज द एरिटिनोइड कार्टिलेज. ओके, एरिटिनोइड कार्टिलेज और पियर्ड कार्टिलेज. ओके, पियर्ड होता है, दे आर पिरामिड शेप्ड. ये देखो दे आर पिरामिड शेप्ड. ओके, दे आर पिरामिड शेप्ड. ओके, एरिटिनोइड, एरिटिनोइड इज पिरामिड शेप. देखो एरिटिनोइड में वाई है, पिरामिड में भी वाई है, तो यू कैन रिमेम्बर पिरामिड कौन सा है? एरिटिनोइड है. ओके, वाई वाई यू याद करो, वाई वाई है ना, कुछ खाने वाला मिलता है, वाई वाई, वाई वाई, तो ऐसे याद रख लेना. ओके, दे हैव वोकल प्रोसेसेस व्हिच गिव्स अटैचमेंट टू द वोकल लिगामेंट एंड वोकलिस मसल एंड मस्कुलर प्रोसेस व्हिच, ये बाद में पढ़ेंगे हम. इट सिट्स ऑन द टॉप ऑफ क्रिकोइड कार्टिलेज एंड रोटेट्स टू चेंज द ओपनिंग ऑफ द वोकल फोल्ड्स. ओके, इट सिट्स ऑन द टॉप ऑफ क्रिकोइड कार्टिलेज. देखो क्रिकोइड कार्टिलेज है यहाँ पे, क्रिकोइड कार्टिलेज के ऊपर में, इट सिट्स अबव द क्रिकोइड कार्टिलेज एंड इट रोटेट्स टू चेंज द ओपनिंग ऑफ द वोकल फोल्ड्स. वोकल फोल्ड्स मतलब रिमाग्लोटिडिस. वील स्टडी रिमाग्लोटिडिस ऑल्सो इन आवर कमिंग स्लाइड्स. तो अभी तक समझ में आया एवरीवन? यू आर अंडरस्टैंडिंग? प्लीज गिव अ रिप्लाई. यस सर, ओके, एनी प्रॉब्लम? कुछ, एम आई गोइंग फास्ट? नो सर, इट्स फाइन. ओके ओके फाइन, ठीक है. तो अभी हम स्टडी करेंगे कॉर्निकुलेट और क्यूनिफॉर्म. ओके, तो ये हमने बात कर लिया. पिरामिड शेप क्या है? व्हाट इज द पिरामिड शेप कार्टिलेज? एरिटिनोइड, एरिटिनोइड. अभी हमको और दो बाकी है, क्यूनिफॉर्म और कॉर्निकुलेट. ओके, कॉर्निकुलेट एंड क्यूनिफॉर्म. तो ये देखो ये एरिटिनोइड है, दिस इज द एरिटिनोइड. एरिटिनोइड के ऊपर में है क्यूनिफॉर्म. ओके, एंड क्यूनिफॉर्म के ऊपर में है
एरिटेनॉइड के ऊपर में है कॉर्निकुलेट, ओके, एंड उसके ऊपर में है क्यूनिफॉर्म, ओके, क्यूनिफॉर्म, क्यूनिफॉर्म, कॉर्निकुलेट एंड एरिटेनॉइड, दिस आर द पेयर्ड कार्टिलेज. कॉर्निकुलेट कार्टिलेज आर पेयर्ड इलास्टिक दैट लाइज ऑन द एपेसेस ऑफ एरिटेनॉइड कार्टिलेज. यहाँ पे बोला है एपिसेस, मतलब दिस इज द एपेक्स, राइट, तो एपेक्स में क्यूनिफॉर्म होता है, ठीक है, एनक्लोज विद द एपिग्लोटिक फोल्ड ऑफ म्यूकस मेम्ब्रेन, ओके. And then cuneiform cartilages are also that lies in the same ही है बोल रहा है. हमको याद रखना है, डायग्राम में ड्रॉ करना है कॉर्निकुलेट कहाँ पे है, एरिटिनोइड कहाँ पे है और cuneiform कहाँ पे है, ओके. दिस डायग्राम यू मेमोराइज इट एंड यू प्लीज ट्राई टू ड्रॉ इन योर एग्जाम, ओके. एंड नीट एम डी एस एस्पिरेंट्स यू रिमेम्बर दिस डायग्राम, इट मे कम एज एन क्या बोलते हैं, इमेज बेस्ड क्वेश्चन, ओके. ऑल द कार्टिलेजेस कैन All the cartilages may come as image-based question, okay? अभी हम कार्टिलेज के बारे में बात कर दिया, then we will talk about the ligaments, then we will talk about the muscles, and then we will talk about the nerves, okay? Now we will talk about the ligaments. Extrinsic membrane or ligament attaches to the structure outside the larynx, to the hyoid bone or trachea, okay? तो extrinsic membrane or ligament जो होता है, extrinsic ligament It attaches to the hyoid bone. Extrinsic attaches to the hyoid bone. Okay. Intrinsic membrane joint structure within the larynx, but not extending to the hyoid. Intrinsic क्या करता है? Within the larynx, but does not goes to the hyoid or hyoid bone or trachea. Okay. So extrinsic goes to the hyoid bone. Intrinsic does not go to the hyoid bone. Intrinsic internally, याद रखो. Extrinsic it goes outside and meets hyoid bone and trachea. So these are the membranes and ligaments. Okay. Extrinsic thyrohyoid, then cricotracheal. Intrinsic we have got cricovocal, also known as conus elasticus. Quadrate, quadrangular. Ligaments में आता है median and lateral thyroid, cricotracheal. वोकल वेस्टिबुलर क्रिकोथायरॉइड. तो यहाँ पे मैं दिखाने का कोशिश करूंगा एज फार एज पॉसिबल, ओके, एज मेनी एज पॉसिबल. तो दिस इज द एपिग्लोटिस, एवरीवन कैन आइडेंटिफाई. दिस इज द लेसर कॉर्नू ऑफ हायोड बोन, दिस इज द हायोड बोन, ये थायरोहायोड लिगामेंट, दिस इज थायरॉयड कार्टिलेज एंड दिस इज द हायोड बोन. सो थायरॉयड कार्टिलेज और हायोड बोन को कनेक्ट करता है थायरोहायोड लिगामेंट, ओके. Then this is the laryngeal prominence or Adam's apple. Okay. This is thyroid cartilage. Okay. This is cricothyroid. This is cricothyroid ligament. Okay. Cricothyroid ligament. This is an intrinsic ligament. This is cricothyroid cartilage. ये thyroid cartilage के नीचे में क्या है? Signet ring जो होता है, वो क्या है? Cricoid cartilage. उसके नीचे में क्या है? क्रिकोट्रेकियल लिगामेंट, जो ट्रेकिया और क्रिकोथायरॉइड को, क्रिकोइड कार्टिलेज को अटैच करता है क्रिकोट्रेकियल लिगामेंट. एंड दिस इज द ट्रेकियल रिंग्स, ओके, दिस इज द ट्रेकिया एंड दिस इज द लैरिंग्स, ओके. देन वी कम टू द मसल्स ऑफ लैरिंग्स. व्हाट आर द मसल्स ऑफ लैरिंग्स? दिस थिंग्स यू हैव टू रिमेंबर बाय योरसेल्फ. आई विल ऑल्सो टेल यू, नॉट दैट यू जस्ट हैव टू रिमेंबर, बट फर्स्ट ऑफ ऑल यू नो द नेम्स ऑफ द मसल्स. पहला है क्रिकोथायरॉइड, ओके, देन वी हैव गॉट थायरोएरिटेनॉइड, ओके, देन वी हैव गॉट पोस्टीरियर क्रिकोएरिटेनॉइड, लेटरल क्रिकोएरिटेनॉइड. देखो क्रिकोइड और एरिटेनॉइड एक साथ मिलता है तो क्रिकोएरिटेनॉइड होता है. देयर आर टू टाइप्स ऑफ क्रिकोएरिटेनॉइड, एक है पोस्टीरियर, एक है लेटरल. देन ट्रांसवर्स एंड ऑब्लिक एरिटेनॉइड, ओके, वोकलिस वोकलिस है, ठीक है. क्रिकोथायरॉइड मतलब क्रिको क्रिकोइड और थायरॉइड मिला के जो होता है, ठीक है. तो फर्स्ट दिस इज द क्रिको थायरॉइड मसल. तो ये देखो, यू कैन सी द ग्रीन पोर्शन हियर, दिस इज द क्रिको थायरॉइड मसल. दिस आर द वर्टिकल फाइबर्स ऑफ क्रिको थायरॉइड मसल, वर्टिकल, एंड दिस आर द ऑब्लिक फाइबर्स ऑफ क्रिको थायरॉइड मसल. तो ये समझ में आया, दिस इज क्रिको thyroid muscle and this is important. Iska nerve supply is exception. Nerve supply humko cricothyroid ka yaad rakhna padega, okay. So this is the vertical part of cricothyroid muscle and this is the oblique fibers of
pico-thyroid muscle. Now here we have got, this is oblique, right? यहाँ से यहाँ जा रहा है. This is oblique arytenoid muscle. Okay? And here, this way, this is transverse arytenoid muscle. Okay? And here we have got posterior pricoarytenoid muscle. तो ये इमेज सारा आप याद रखना. Pricothyroid का ये pricothyroid है. Okay? Pricothyroid. Then this is your oblique arytenoid, and this is your transverse arytenoid, and this is your posterior pricoarytenoid. Then we have got lateral arytenoid also, pricoarytenoid also. So see, this is the lateral, we can see in the lateral view. This is the lateral pricoarytenoid. This is posterior pricoarytenoid, okay? Then this is thyroarytenoid, okay? And so, ye dusre view pe hai, okay? Then oblique arytenoid, and this is the epiglottic muscle, jo hum pehle baat kar rahe. तो इसमें कुछ ज्यादा समझने का नहीं है. इट्स ऑल अबाउट रिमेम्बरिंग, मगिंग अप, मेमोराइजिंग, आपको हैविंग अ विजुअल मेमोरी. यू हैव टू रिमेम्बर दिस थिंग, वेयर इज द क्रिकोथायरॉयड, वेयर इज द ट्रांसवर्स एरिटेनॉइड, वेयर इज द पोस्टीरियर क्रिको एरिटेनॉइड. सो यू हैव टू रिमेम्बर ऑल दिस थिंग्स. ओके, देन अगेन दिस इज अनदर पिक्चर. हियर इज द एपिग्लोटिस, दिस इज द पोस्टीरियर व्यू. ओके, this is oblique, देखो oblique, this is the oblique arytenoid. Then here we have got epiglottic muscle. Then this is cornicate tubercle. So this is the same thing which I have told you before, transverse. इस तरफ जा रहा है ना, so this is transverse arytenoid muscle. Then this is posterior cricoarytenoid muscle, and this is the cricoid cartilage. Okay, this is the same picture which I have shown you before. So now abhi ek muscle reh gaya hamara, that is vocalis muscle. So we can see it from the coronal section, upar ki taraf se dekhna padega. So this is the thyroarytenoid muscle. Yeah, this is the thyroarytenoid muscle, aur iske andar ki taraf hota hai hamara vocalis muscle. This is vocalis muscle. Okay, this you have to remember. Okay, this is vocalis muscle. Now what is rimaglottidis? Okay, rimaglottidis बोला था मैंने पहले कि बाद में बात करेंगे. तो rimaglottidis is the opening between the vocal cords, okay, and arytenoid cartilage. देखो ये vocal cords है, okay, vocal cords, और यहाँ पे आपका arytenoid cartilage है. arytenoid pyramid shape है, right? तो यहाँ पे जो space है आपका, it can be divided into two parts. This space, this space, okay, and this space is known as rimaglottidis. Okay, so ye dono ka naam alag alag hai, but this space all together is known as rimaglottidis. Kya hai? Vocal cords. See, this is the vocal cords, do vocal cords hai. Then niche mein hamara kya hai? Arytenoid cartilage. Theek hai, yahan pe arytenoid cartilage hai, aur yahan pe jo गैप है यहाँ पे आपका रिमाग्लोटिडिस. ओके, रिमाग्लोटिडिस वी विल स्टडी इन डिटेल अबाउट इट इन आवर नेक्स्ट स्लाइड. तो रिमाग्लोटिडिस इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, इंटर मेम्ब्रेनस पार्ट एंड इंटर कार्टिलेजनस पार्ट. ओके, क्या है इंटर मेम्ब्रेनस, लेट मी चेंज माय पेन. तो रिमाग्लोटिडिस क्या है? इंटर मेम्ब्रेनस एंड इंटर कार्टिलेजनस पार्ट. ओके, दिस इज द थायरॉइड कार्टिलेज. ओके, ट्रांसवर्स सेक्शन, दिस इज द ट्रांसवर्स सेक्शन, दिस इज द वोकल कॉर्ड मैंने जो अभी दिखाया आपको, दिस इज द इंटर मेम्ब्रेनस पार्ट ऑफ रिमाग्लोटिडिस, एंड दिस इज द इंटर कार्टिलेजनस पार्ट ऑफ रिमाग्लोटिडिस. ठीक है, यहाँ पे एरिटिनोइड मसल है. तो यहाँ पे क्या है, दिस इज टू, एक है लेटरल एरिटिनोइड एंड दिस इज पोस्टीरियर. ओके, सो वी विल टॉक अबाउट इट इन आवर नेक्स्ट स्लाइड. देखो पोस्टीरियर पिको एरिटिनोइड. ओके, दिस इज द वोकलिस, दिस इज द आपका क्या था, थायरॉइड कार्टिलेज. ओके, थायरॉइड कार्टिलेज.
एंड दिस इज द वोकल कॉर्ड. ओके, तो क्या होता है, ये जो हमारा दिस वन वॉज देयर एरिटिनॉइड मसल, ये क्या होता है, ये अंदर की तरफ आता है. ठीक है, द पोस्टीरियर एरिटिनॉइड, ये अंदर की तरफ आता है. तो व्हेन इट कम्स लाइक दिस, तो यहाँ पे क्या होता है, ये जो ओपनिंग है बंद हो जाता है. ठीक है, सो दिस इज नोन एज एब्डक्शन. एब्डक्शन मतलब क्या है, वोकल कॉर्ड अवे फ्रॉम ईच अदर. ओके, वोकल कॉर्ड बिकम अवे फ्रॉम ईच अदर. देखो वोकल कॉर्ड पहले पास था, अभी अवे हो गया. दिस इज नोन एज एब्डक्शन. ओके, एब्डक्शन. एंड पोस्टीरियर क्रिकोएरिटिनॉइड इज द ओनली एब्डक्टर मसल. ये याद रखना है आपको, पोस्टीरियर क्रिकोएरिटिनॉइड, दिस इज एन एमसीक्यू क्वेश्चन. पोस्टीरियर क्रिकोएरिटिनॉइड इज एन एब्डक्टर. ओके, ओनली एब्डक्टर. एंड यहाँ पे क्या है, लेटर क्रिकोएरिटिनॉइड इस तरफ खींचता है, एंड दिस इज एडक्शन. ओके, तो एब्डक्टर और एडक्टर ये आपको याद रखना पड़ेगा. एब्डक्टर कैसे याद रखेंगे, बीपी. ओके, बीपी ब्लड प्रेशर बोलते हैं ना, तो ब्लड प्रेशर एब्डक्टर, एब्डक्टर का बी एंड पी फॉर पोस्टीरियर क्रिको एरिटिनॉइड. ओके, याद रहेगा, फाइन. देन आर्टेरियल सप्लाई, अबव द वोकल फोल्ड इट इज सप्लाइड बाय सुपीरियर लैरिंजियल आर्टरी. सुपीरियर लैरिंजियल आर्टरी क्या है, दिस इज एन एमसीक्यू. इट इज अ ब्रांच ऑफ सुपीरियर थायराइड आर्टरी. सुपीरियर लैरिंजियल आर्टरी इज अ ब्रांच ऑफ सुपीरियर थायराइड आर्टरी. ओके, देन बिलो द वोकल फोल्ड बाय इंफीरियर लैरिंजियल आर्टरी. इंफीरियर लैरिंजियल आर्टरी इज द ब्रांच ऑफ इंफीरियर थायराइड आर्टरी. रीमा ग्लोटिडिस हैज ड्यूअल ब्लड सप्लाई, ये हमको याद रखना है, दोनों सप्लाई करता है. ठीक है, स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर द नीट एमडीएस फ्रॉम योर होम. डॉक्टर प्रणव एकेडमी ऑफ डेंटल साइंसेज. ऑनलाइन क्लासेस फॉर ऑल फर्स्ट सेकंड थर्ड एंड फाइनल ईयर स्टूडेंट्स. नीट एमडीएस ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, अनलिमिटेड प्रैक्टिस एंड हाईएस्ट क्वालिटी टीचिंग. Affordable pricing. Download the app now. Okay, so everyone can see me and hear me? Yes. Okay, fine. So we'll start. Okay, so venous drainage. Okay, what is the venous drainage? It is superior laryngeal vein drains into the superior thyroid vein. Okay, so superior laryngeal vein iska venous drainage hai through superior laryngeal vein. Okay. And then inferior laryngeal vein drains into the inferior thyroid vein. ठीक है, तो superior का superior thyroid vein में होता है and inferior का inferior thyroid vein में होता है. ठीक है, then lymphatic drainage. I guess these things are not very much important. अब लोग ये खुद पर लेना. ठीक है, the most important things मैंने already बता चुका हूँ कि आपको सबसे important है याद रखने का कि दिस थिंग यू हैव टू रिमेम्बर C3 टू C6. ठीक है, इसका लोकेशन. देन हायर इन चिल्ड्रेन एंड फीमेल्स. ओके, देन आपको याद रखना है द टाइप्स ऑफ कार्टिलेजेस, पेयर्ड एंड अनपेयर्ड. पेयर्ड, पेयर्ड कितना है, 3 pairs 3 अनपेयर्ड. ओके, ये याद रखना है, इनका नाम याद रखना है. Then this is what I am talking about. Then histological types, which are hyaline and which are elastic cartilage, ye yaad rakhna hai aapko. Then which is the thyroid cartilage, which is the cricoid cartilage, which is the hyoid bone, which is epiglottis. This thing you have to remember. This is cuneiform, this is arytenoid. You have to identify this thing. This is vocal cord, this is thyroid cartilage, okay, cricoid cartilage, tracheal rings. Okay, so this is cricoid cartilage. Cricoid cartilage कहाँ पे होता है, C6 level में, and it is signet ring shaped. Okay, signet ring shaped, ring की तरह होता है. Then this is epiglottis. ठीक है, epiglottis, और इसका क्या है, spoon shaped. Okay, spoon shaped, fine. Then arytenoid cartilage are pyramid shaped. Okay,
Then this I talked. This is arytenoid cartilage. This is corniculate. Arytenoid के आगे ऊपर corniculate होता है, फिर उसके ऊपर cuneiform होता है. Okay? Then ये पढ़ लिया. Then we talked about the ligaments. Ligaments ये picture अच्छे से पढ़ना है आपको. This is thyrohyoid ligament. This is cricothyroid ligament. This is cricotracheal ligament. ये सारा आपको याद करना है, ठीक है? Then muscles of larynx, abduct, posterior cricoarytenoid abducts vocal fold. कैसे याद करेंगे? BP, okay? Abduct और posterior, okay? Lateral cricoarytenoid क्या करता है? Abduct, okay? This is also abduct. Then vocalis relaxes posterior vocal ligament while maintaining tension. ये tension maintain करता है. Vocalis maintains the tension. Okay? Cricothyroid क्या करता है? Stretches and tenses vocal ligament. And thyroarytenoid relaxes the vocal ligament. तो ये सब आपको खुद से पढ़ना है. ये मैंने दिखा दिया cricothyroid muscle. This is the oblique fiber and this is the vertical fiber. Okay? Then this is oblique arytenoid muscle. ये देखो oblique जा रहा है. This is यहाँ पे transverse है. This is transverse arytenoid. This is posterior cricoarytenoid. ये posterior cricoarytenoid है. ठीक है. This also I talk more about. आपको इसका you should have a visual memory of all those things. Okay? Not about understanding much. Understanding भी करना पड़ेगा नहीं तो you will get confused. क्योंकि इतना tough tough names है. So you'll get confused, but you have to visualize also these things, okay? And I talked about this vocalis muscle. ये जो अंदर की तरफ है, medial side में, this is the vocalis muscle, okay? Then, yeah. Then rimaglottidis, बात किया intermembranous part and intercartilaginous part, okay? This is the intermembranous part. This is the intercartilaginous part. Then posterior cricoarytenoid abductor है. Then lateral cricoarytenoid adductor, okay? Adduction. Arterial supply venous क्या, lymphatic study और सब. Nerve supply is important, okay? Nerve supply. तो nerve supply, vagus nerve gives two branches of supply to larynx. Superior laryngeal nerve and recurrent laryngeal. तो nerve supply क्या से होता है? Superior laryngeal and recurrent laryngeal. ओके तो वी हैव टू रिमेम्बर रिकरेंट लेरिंजल कहाँ पे होता है और सुपीरियर लेरिंजल कहाँ पे होता है. तो मोटर में देखेंगे रिकरेंट लेरिंजल नर्व सप्लाइज ऑल द इंट्रिंसिक मसल एक्सेप्ट क्रिकोथायरॉइड. तो क्रिकोथायरॉइड इज नॉट सप्लाइड बाय रिकरेंजियल. ओके रिकरेंट लेरिंजियल इट इज सप्लाइड बाय द एक्सटर्नल लेरिंजियल. तो देखो क्रिकोथायरॉइड सी आर है ना, तो R is not there. देखो R के बाद I है. T R I. Okay. Crico. तो T for cricothyroid. R for recurrent. I for is not there. Okay. Is not there. ऐसे याद रख देना. ठीक है. तो या you can remember C E. ऐसे बोलते हैं ना base, ace, trace. तो ऐसे A C E C E याद रख देना. ठीक है. PE मतलब cricothyroid external laryngeal nerve. Okay. Then sensory nerve. The internal laryngeal nerve supplies the mucous membrane up to the level of vocal fold. So vocal fold जहाँ तक है, up to the vocal fold it is supplied by internal laryngeal nerve. The recurrent laryngeal nerve supplies below the level of vocal fold. Okay. So internal laryngeal up to the level of vocal folds, okay, and recurrent laryngeal below the level of vocal folds, okay. So now this is a quiz time. Now we have to identify, okay. Everyone please participate. ठीक है. So what is this? ये क्या है? Hyoid bone. Hyoid bone. Very good. This is lesser cornu. Lesser cornu. What is this?
epiglottis. What is this? Thyroid membrane. Yeah, very good, very good. Thyroid membrane. Okay, what is this? Thyroid cartilage. Thyroid cartilage. Thyroid cartilage. Very nice, very nice. What is this? Cricoid cartilage. And what are these? Tracheal rings. Very good, very good, very good. So let's talk about this one now. What is this? Laryngeal prominence. No. This is also thyroid cartilage. Thyroid cartilage. Yeah. Then what is this? This is the lateral view, I think. This is cricoid. Okay. Cricoid cartilage. This is tracheal ring. Tracheal rings. Yeah. What is this? Thyroid. Membrane. And this is? Thyroid bone. Okay. Then what is this? Epiglottis. What is this pyramid shape? Arytenoid. Okay. Fine. Then, now what is this? Epiglottis. Okay. And what is this? Oblique eritinoid. फिर यहाँ पे क्या है? Transverse eritinoid. Okay. This one. Posterior cricoid. इसका एक important characteristic बताओ, क्या करता है ये? Abduction. Okay, abduction. Then what is this? ये posterior होने से lateral cricoid. Okay. What is this? Thyroid. Okay. What is this? Medial side में? Vocalis. Okay. यहाँ पे बात करते हैं फिर again. What is this? Vocalis. And what is this? B क्या है? Anyone? ओके ई के बारे में बात करते हैं. ई क्या है? ऑब्लिक एरिटिनॉइड. सी क्या है? ट्रांसवर्स. ओके दिस इज डी. ई क्या है? पोस्टीरियर. फिर से रिपीट. Oblique. Yeah. E is transverse eritinoid. This one. Epiglottis. Okay. यहाँ पे क्या है? This one. What is it? Cricothyroid आपने अच्छे से नहीं पढ़ा. ओके दिस वन लेट मी चेक. वो मैं देखता हूँ. हाँ तो यहाँ पे क्या था? दिस इज थायरोएरिटिनॉइड. ओके थायरोएरिटिनॉइड और अंदर में है वोकेलिस. ओके थायरोएरिटिनॉइड और अंदर में वोकेलिस. तो दिस वन वाज थायरोएरिटिनॉइड. ओके एंड दिस इज वोकेलिस.